हेलो भाइयों। तो भाई आज लिया है नई वीडियो। तो भाई आज अपनी वीडियो भाई अपने एचएफ पे। तो भाई पिछली वीडियो में भाई अपना साइलेंसर ले आए, साइलेंसर जो ले आए थे पिछली वीडियो में। तो अब जो है भाई वो अपनी एचएफ में डलवाते हैं साइलेंसर भाई जो अंदर धरा है। तो वो भी उठाते हैं साइलेंसर, फिर चलते हैं भाई मिस्त्री पे और भाई पूरा अच्छे से सफाई से फिट करवाना हमें वो साइलेंसर। तो भाई जो इसीलिए भाई हम वो बिना बैंड पे काढ़ा लाए थे अपना साइलेंसर। तो अभी भाई आ रहे दूसरे फ़ोन में लाया मैंने अभी। तो भाई फिर चलते हैं अपना साइलेंसर डलवाने। तो भाई आज अपना साइलेंसर को कसेंगे हम। तो भाई सबसे पहले ना अपना जो बैंड पैप ये डाल लेते हैं, ये हटा देते हैं अपना ये बोल्ट है, इसे हटा देते हैं सबसे पहले। तो भाई ढील लगी तो ढील ही बोलते तो ये तो रात में खोल लो है ना। तो भाई पहले ये हटाते हैं साइलेंसर, फिर अपना बैंड पैप जो है इसी जोड़ते हैं। इसे और हटा लेते हैं, दो बोल्ट हमने हटा दिए और भाई ये इसे और हटा देते हैं। भाई ये किट बहुत अच्छी है, ये इसमें सारे नट हैं सारे, इसमें टाइम नहीं लगता खोलने में। पूरी बाइक के पास हाँ, वो है नट इसमें पूरी बाइक के, और टूल किट है, पूरी टूल किट है। हमें सही चीज़ है वो, मैंने बताई थी पहले वीडियो में भी। हाँ भाई हर मतलब सबके पास होनी चाहिए जिस जो मॉडिफाई करता है इसका, तो सभी जरूरत पड़े। हाँ लो ये भी बोल्ट हटा दिया। अब भाई बैंड पैप में साउंड और सुनाते हैं आप। बैंड पैप में ज़रा सही आनी चाहिए मोटर बैंड पैप का, पर हमें चलाना नहीं था दिन चल रहे हैं। भाई ये रहा बैंड पाइप ना फिर भाई साइड में रहिए भाई, सेम ही है मतलब भाई ये सेम ही है। हाँ ओरिजिनल है भाई, ओरिजिनल बिल्कुल साइज सेम भाई। अरे पतला आता भाई इससे भी। पतला भी दिखाया तो था। हाँ वीडियो डाल दी मैंने वो पहले ही। भाई वो वीडियो डाल रहा कि जाके सारे भाई देख लेना, ये मोटे वाला है। अब अपना साइलेंसर हटाते थोड़ा, इसे हटा ये हट गया भाई, लो तुम्हारा साइलेंसर। और ये लगेगा भी यहाँ पर, ओरिजिनल है भाई। इसको फिट करेंगे ऐसे, इसको रोहित ना आ रहा मिला था फोन अभी। अब लो आ रहा हूँ यार, वो अड्डे पे ना सील और लेनी याद जो यार, बहुत ही डट ये भाई। वैसे बुल्ट नहीं आता इससे, सही चीज़ है। मैं बोल तो रहा हूँ भाई, ये किट बहुत मतलब सब चीज़ को वो करते हैं, जुगाड़ी सब चीज़ का। है। हाँ बहुत हेल्प होती है इससे। तो रहे इसमें ये बुल्ट हो गया, इसमें जल्दी से फिर चलते हैं। इसको भाई वेल्ड और होएगा अभी तक, तो अड्डे पे करवा के लाएंगे हम अपने पे। भाई सोल वेल्ड और होएगा ना ये। हाँ जुड़वाना था यार, साइलेंसर दे जुड़वाना था नहीं, वैसे मिल रहा था भाई इसकी, अरे इसकी फिटिंग पटाखे की वो तो स्विच लाया था, वो उससे होती है। अरे हाँ वो तो इसमें वो भी तो होएगा गैस वेल्डिंग से वो। अरे वो भी नहीं बनवा रहे, ऑन ऑफ से भी तो छूटते हैं। जाली जूली हटा के दिखाएंगे भाई आज आपको, सब चीज़ दिखाएंगे, उसकी आवाज़ सुनाएंगे कैसी रहती है। भाई वो एक बार में ही पसंद आ गया था हमको, ओरिजिनल था क्योंकि उसने ओरिजिनल, हमने सब में उससे जाते ही बोल दिया था हमने कि हाई क्वालिटी दिखा भाई। तो घनी थे उधर बहुत थे, पर 3 पीस बता रहा था वो, तो हमने सब में हैवी लिया था और सब में महंगा। हाँ तो भाई अब चलते हैं भाई, आ रहे अपने दूसरे।
फिर दूसरा भाई भी आ रहे हैं, फिर उसके बाद जाएंगे भाई अड्डे पे, इसको वेल्ड करवाएंगे इसकी जो फिटिंग। लो भाई हो गया ये वेल्ड भाई। सोली सेट नहीं हुआ लगे शायद, ये सील आएगी इसकी। वो नट है ना आधा दिख रहा है ना यार, मैंने तो बोलते सील लेनी है। देखो भाई वो नट है ना थोड़ा सा रह रहा है, मतलब इसमें यहाँ पे स्पेस है। हाँ स्पेस है बहुत इसमें अभी तो ये करवाएंगे भाई, अड्डे पे जाएंगे ना हम। ये तो वैसे मतलब हाँ जब कह रहे थे सील गिर गई कहीं। ठीक है भाई मिलते हैं आपको अड्डे पर ही। तो बाहर ले आए हैं, अब सुनते हैं साउंड। बैंड पाइप ओनली हमारा ये साउंड तो इसमें सही है नहीं चाहिए, इसमें मोटा यार ये। अरे यार चल चलो भाई मिलते हैं। अपना भाई साइलेंसर तो अभी चलते हैं। हाँ तो चलते हैं। ये अपना साइलेंसर साउंड आ रही है बढ़िया, इससे बैंड पाइप से अच्छी साउंड आ रही है। ये रहा अपना साइलेंसर। तो भाई ये डलवाते हैं अभी अपनी एचएफ में। हटा भाई पन्नी हटी है, फाड़ देना ना। ये रहा भाई पूरी साइन आ रही है मिस्त्री। वजन बहुत है भाई से। ओरिजिनल है भाई, जाली हटा दी हमने पहले ही इसमें से। तो अभी डलवाते हैं। ये अपनी एचएफ रही भाई। तो मिस्त्री भी समझ रहा है भाई, पहली बार हमें डलवा रहे हैं। और भी आए तेरे पास ऐसे? ना ना पहले भाई हमारे एरिया बंदा आया है। हमारे एरिया में भाई मिल गया अपने ऑन टॉप। तू ही कर रहा है यार का गंदी। तो अभी मिस्त्री भाई समझ रहे हैं। हाँ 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 जो बुल्टन जो मतलब यहीं, हाँ हाँ बहुत जो यहीं पाना चाहिए। हाँ यहीं पे होगा इसमें वेल्ड हो गया। हाँ हाँ कितने बड़ी इतने ले लीजिए चूड़ी है।
भेड़ ले फिर मार। खोल दे एक को। मिली ना तो सब यार प्लास भी ना है। लगे थोड़ी पाइप बड़ोई लगे। सही है पाइप सही। वेल्डिंग रॉड दिया था नहीं। ठीक है सोली अब ना हल रहा हूँ। अभी ना कर बाहर नहीं। हाँ हाँ ये भी सेट होना अभी तो। ये पत्ती है भाई ये हमारी। ये एड्री थोड़ी भाइयों। तो भाई आज है डे 2 ये अपनी HF रही। तो भाई हाँ $1 है। तो भाई जो अपने साइलेंसर था ना इसमें थोड़ी फिट होने में प्रॉब्लम आ रही है। जैसे भाई ये अड़ रहा है भाई इसमें। और भाई ये भी अड़ रही है इसमें। अड़ रही है भाई यहाँ पे। ये अड़ रही भाई। ये प्रॉब्लम आ रही है अपनी HF में फिट होने में। भाई जो है ना यहाँ से प्रॉपर साउंड नहीं आ रही है। यहाँ से भाई थोड़ी सी आवाज आती है। मतलब वो नहीं है यहाँ पे वासर जो सील होती है ना वो नहीं है भाई। फिट नहीं होता सामने। तो अब चलते दोबारा मिस्त्री पे। तो भाई फिर मिलते हैं। वैसे भाई जैसे हमने सोचा था ना भाई 0/0 वो आई है भाई। बहुत ही अच्छी है भाई। अपना भाई अच्छा मोटा बैंड पाइप है। और यहाँ से साइलेंसर भी बढ़िया है भाई। अपना साउंड भी वैसे अच्छी आ रही है। पर भाई यहाँ से थोड़ा सा यहाँ से थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। पर भाई सब सेट है। यहाँ से तो बहुत ही अच्छी वो आ रही है। सफाई से हुई है भाई। फुल सफाई से पूरी सफाई आ रही है। तो अभी चलते हैं भाई मिस्त्री पे। भाई यहाँ से ना थोड़ी ये बैंड था तो यहाँ पे थोड़ी सी निशान पड़ रही है। वैसे सफाई तो यहाँ से भी प्रॉपर आ रही है। तो अभी चलते हैं भाई मिस्त्री पे। जो भाई यहाँ से आवाज आ रही है ना इसमें भाई वाशर डलना है। और ये अड़ रहा है इसमें थोड़ा एडजस्टमेंट होना है। और ये अड़ रही है। तो अभी चलते हैं दोबारा मिस्त्री पे फिर मिलते हैं भाई। तो वैसे तो भाई साउंड सुनो भाई आप सभी। है साउंड तो भाई अच्छी आ रही है इसमें से। साउंड सुनो भाई। भाई न्यूट्रल हो जाता है। लो भाई साउंड सुनो प्रॉपर भैया वाली साउंड आ रही है।
भाई थोड़ी यहाँ से आवाज़ आ रही है, फस फस से आवाज़ आ रही है ना, यहाँ से आ रही है। तो भी चलते हैं। ये भाई अपना भाई है छोटा, तो अभी चलते हैं भाई मिस्त्री पे, फिर मिलते हैं। सही है साइलेंसर है, साउंड सुनो, प्रॉपर साउंड आ रही भाई। तो अभी चलते हैं भाई मिस्त्री पे, फिर मिलते हैं। चलिए मिस्त्री पे बता दिया मैंने सही से। अभी भाई लाइट अभी आई है, इसी भी हम आए हैं। यहाँ पे मारी हो वासर मार दो ना, वासर वेल्ड मार दे तो छूट जावे, वेल्ड ना छूटे, नहीं छूटे। ऊपर ना मार दो, थोड़ी ऊपर देख, थोड़ी और मार। हाँ है तो सही। अब ना आ रही आवाज़, थोड़ी सुन, ऊपर ना मार दे इस पे पूरे पे, ऊपर साइड मार दे बस बस है। अगर साइलेंसर हटाइए, साइलेंसर हटाइए यार, हम थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। जब नीचे से साइलेंसर है ना, ये हो रहा है। ये सुन, मतलब जितना साइज ये है ना छल्ले में, इतना साइज हटाइए यहाँ तक, नीचे से भी ले सीधा ले, छल्ला ले लिए, साइज इतना ही लियो। तो भाई जो ये अपना ये सिलेंसर मतलब बाहर साइड है, इसे भाई अंदर दुआते हैं। वैसे भाई अब अड़ तो नहीं रहा है, थोड़ा ही और भीचो इसमें, भीचो प्लस भीचो भाई। अब वैसे अड़ तो ना रहा, पर थोड़ा ना यहाँ से अड़ रहा थोड़ा ये। तो भाई जो ये सिलेंसर है ना, इसे अंदर साइड देते फिर नहीं अड़ता है, थोड़ा ये अंदर साइड हो जाएगा। वैसे भी अब ज़्यादा ही बाहर हो रहा है। हो लिया भाई फिट। और भाई आवाज़ सुनी हो रहा है, चल स्टार्ट करिए। आवाज़ और सुनाते भाई, यहाँ से जो आवाज़ आ रही थी ना, वो भी बंद हो ली प्रॉपर। यहाँ से भी आवाज़ नहीं आ रही, थोड़ी बहुत भी प्रॉपर आवाज़ आ रही भाई पीछे। भाई अपनी बढ़िया साउंड आ रही है अच्छी। तो भाई अपना प्रॉपर फिट हो गया। अब जरा चलते हैं भाई, फिर मिलते हैं। बस भाई चलते हैं, फिर थोड़ी देर में फिर मिलते हैं। हट चल रहा। तो भाई अपनी जो साउंड है ना, वो तो भाई इससे भाई प्रॉपर आ रही है। और भाई अपना फिट भी बहुत अच्छे से हो गया है भाई। 0/0 अभी अंदर है, अब नहीं हट रहा भाई ये। और भाई इसमें भाई जो अपनी सील थी ना, वो वाली, और भाई प्रॉपर साउंड आ रही है। अब जो भाई थोड़ी सी ना इंजन से ही साउंड आती है, वैसे तो भाई साइलेंसर से भी बहुत अच्छी साउंड आ रही है। तो